इनके घर में पहली बार आई हूँ और पहली बार में मुझसे मैगी बनवा रही है। मेरे घर पर भी मुझसे काम कराती थी और इस घर पर भी मुझसे काम करा रही है। जल्दी पक जा, 2 मिनट मैगी बोलती है और बनती है 4-5 मिनट में। अरे अरे ये क्या यूज कर रही हो? इतना नहीं पता नॉन स्टिक में क्या यूज होता है? वुड वाला यूज करो। पूरे मेरे बर्तन खराब करोगी। सारे नए बर्तन लिए मैंने यहाँ पे। अच्छा ठीक है, ज्यादा बातें मत बनाओ, जल्दी बना के मेरे लिए लेके आओ। ला रही हूँ। अब आई हो तो कुछ कर लो। हाँ, शिफ्टिंग तो इसकी माँ ने कराई होगी जैसे। चलो मैगी तो बनी गई, बड़ी प्लेट में दीदी का रख देती हूँ फैला के। जानबूझ के बड़ी ही प्लेट उठाएंगी और अपने लिए छोटी प्लेट में रख लेती हूँ। आज भी बड़ी प्लेट में खाएंगी, लेकिन काम सारा काम मुझे करना पड़ रहा है। वहाँ पे मेरी कितनी अच्छी लाइफ थी। ये लो, आपको ज्यादा खाना है ना इसलिए बड़ी प्लेट में। नहीं आज मेरा थोड़ा ना